बारिश के लिए लेकर आया हूँ मैं लग्जरी चप्पल, जो कि काफी यूनिक और डिफरेंट कलर कॉम्बिनेशन के साथ रहने वाली है। और ये पैटर्न रहने वाला है लेदर लुक, लेकिन रहने वाली है फुल वॉशेबल। कलर आप चेक कर सकते हैं कितना यूनिक लेकर आया हूँ। एक मैं लेकर आया हूँ ये डबल डेंसिटी के साथ, बहुत ही सॉफ्ट और फुल वॉशेबल चिट पैटर्न प्लस बक्कल पैटर्न। और एक मॉडल ये हमारी शॉप का रेगुलर और डिफरेंट आर्टिकल जो कि हमने ऐड कर दिया है मेहंदी कलर के अंदर। और एक मॉडल लेकर आया मैं ब्राउन कलर के अंदर। साइजेस की बात करें, इनमें साइजेस मिलने वाली है आपको 6 से 10। तो आप अभी इन्हें परचेज करने के लिए हमारी शॉप लब्बैक शू स्टोर पर विजिट करें और ऑनलाइन ऑर्डर करने के लिए दिए गए इसके नंबर पर व्हाट्सअप करें। थैंक यू।